नमस्कार साथियों, प्रदीप पहाड़ी ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और मैं हूँ साउथ साइड इंडस्ट्री एरिया गाज़ियाबाद में। 14 अप्रैल 2026 को 17 साल ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में मुझे पूरे हो चुके हैं। 14 अप्रैल 2010 को मैंने ज्वाइनिंग करी थी गाज़ियाबाद में, एल इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड गाज़ियाबाद से। और कभी नगर इंडस्ट्री एरिया हो, चाहे साउथ साइड इंडस्ट्री एरिया हो, बुलंदशहर इंडस्ट्री एरिया हो, 17 साल अप्रैल में पूरे हो चुके हैं मुझे।